छोटे बात सुन मेरी, ये दुनिया बड़ी चालाक है। मतलब के लोग हैं, अपना काम निकालते दूसरे को भूल जाते। फिर यहाँ पर संभल के चलना प्यारे यार, प्यार कोई काम नहीं आता यहाँ पर। अपनी माँ बाप की इज्जत कर, तू मेरी बात सुन तू। यहाँ पर तू जिसको इज्जत देगा वो तुझे बेगैरत कहेगा। माँ बहन की गाली देते ये लोग, खुद की माँ बहन नहीं देखते ये लोग। दूसरे की इज्जत के साथ खेलते ये लोग। अपनी हवस पूरी करने के लिए दूसरे की लड़की को पकड़ते ये लोग। अपनी बहन की इज्जत के लिए लड़ पड़ते ये लोग। तू खुद की इज्जत करेगा, लोग तेरी इज्जत करेंगे। मतलब का जमाना है, यहाँ कोई नहीं अपना है।